वबरकातुहू। दोस्तों, आज फिर से आपके खिदमत में हाजिर हैं। शिकार के लिए आए हैं। माशाल्लाह, ये देखें, ये तलबियाँ हैं तकरीबन आधी किलो की। ये 1 किलो करीब की तलबियाँ हैं और एक पीस ये लगा है आधे किलो का। चले भाई, और इंशाल्लाह वीडियो बनाएंगे आपके लिए। जज़ाकल्लाह खैर।